गाड़ी में दो आदमी एक गाय को पीछे बांधकर रास्ते पर चढ़ते हुए ले जाते हैं। तभी एक लड़की गाय की आवाज सुनती है और भागती हुई पहुंचती है। वो अपने कुत्ते को बुलाती है। वह अपने कुत्ते को बुलाती है कि जाओ, उसका पीछा करो और गाय को बचाओ। कुत्ता गाय की रस्सी काट देता है। डोनन गाय को बच्चा लेते हैं। FIR के उन दिनों का झुककर शुक्रिया अदा करती है।